नमस्ते दोस्तों, जय शिवराय। ये ऐसे अचानक से बीच में क्यों वीडियो चालू कर दिया आप सोच रहे होंगे। तो हुआ क्या है ना दोस्तों, गाड़ी का जो फ्रंट राइट सस्पेंशन है ना, उसमें है ना गड्ढों में थोड़ा आवाज़ आ रहा है, लाइक कड़क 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 ऐसे आवाज़ आ रहा है। ज़्यादा नहीं है बट आ रहा है। तो लास्ट के जो 2 या 3 ट्रिप्स थे ना, उसमें भी थोड़ा थोड़ा आ रहा था। लाइक अभी फ्लैट रोड है तो अभी नहीं आ रहा है, बट आगे जाके थोड़ा सा खड़बड़ित रास्ता होगा ना तो थोड़ा सा सस्पेंशन में और स्पेशली राइट में ही आ रहा है। मैंने एक्चुअली वो स्प्रे भी मार के देखा, सिलिकॉन स्प्रे, उससे ना स्टीयरिंग एकदम स्मूथ हो गया, बाकी सब स्मूथ हो गया, बट वो आवाज़ नहीं जा रहा है। और गाड़ी इतनी रिफाइंड है बट वो आवाज़ आ रहा है ना, तो थोड़ा सा लाइक ये हो रहा है, वो डिस्टर्बेंस आ रहा है। तो इसलिए ना मैंने मैकेनिक को कॉल किया और वहीं पे जा रहे हैं। कौन है वो, क्या है वो, अभी बता देता हूँ, बट पहले ना ये आवाज़ सुन लो। अभी है ना वो खड़बड़ वाला रास्ता आ जाएगा। सुना दोस्तों, होपफुली माइक ने कैप्चर किया होगा। मतलब बहुत बहुत धीमे धीमे आवाज़ है, बहुत स्लो आवाज़ है। स्लो क्या, लो आवाज़ है, ऐसे वो आ रहा है। स्पीड ब्रेकर अगर जाएंगे ना, बड़े बड़े स्पीड ब्रेकर तो नहीं आता, ऐसे छोटे छोटे गड्ढे रहते हैं ना, उसमें आता है। अभी गड्ढे नहीं है तो अभी नहीं आएगा, अभी एकदम स्मूथ चलेगी गाड़ी। तो वही जानना है कि हुआ क्या है। इसके चक्कर में ना मैंने जो भी सस्पेंशन है उसका सब स्टडी कर लिया यूट्यूब से, और थोड़ा मोटा मोटी नॉलेज हो गया है सस्पेंशन का। इसलिए मैंने सिलिकॉन स्प्रे मंगाया, और जो भी रबर पार्ट्स थे ना, जो भी जॉइंट्स वगैरह जहाँ पे रबर पार्ट्स है, वहाँ पे मैंने अप्लाई किया। गाड़ी का स्टीयरिंग रैक वगैरह वो सब एकदम स्मूथ हो गया एकदम। बट इशू क्या है, खड़खड़ आवाज़ जाने रहे। तो ये जो मैकेनिक है ना, ये एकदम मस्त आदमी है। जब मेरे पास ऑल्टो थी ना, तो उसकी सर्विसिंग भी उन्हीं के पास होती थी, और एकदम चकाचक रपा रप एकदम बेस्ट सर्विसिंग करके देते थे। इवन ऑल्टो के बहुत सारे इश्यूज विद रिस्पेक्ट टू एसी, विद रिस्पेक्ट टू एनीथिंग। एक बार लाइक बियरिंग का भी इशू आया था, व्हील बियरिंग का, या फिर जिसको स्पेसर्स, या आई थिंक पता नहीं, अगर मैं रॉन्ग हूँ तो करेक्ट करो, तो उसका भी इशू आया था, तो वो भी रिप्लेस वगैरह करके दिया था। अल्टरनेटर का इशू आया था, वो भी सब रिप्लेस करके दिया था उन्होंने। अभी यहाँ से ना आधा घंटा तो लगेगा वहाँ पहुँचने के लिए। थोड़ा दूर है, लाइक 10-15 किलोमीटर के आसपास, बट जाना वर्थ रहेगा। क्या है ना, अगर जान पहचान के मैकेनिक हो ना और इतने पुराने, तो मज़ा ही कुछ और है। वो कैसे है ना, गाड़ी एक बार उन्होंने हाथ लगा लिया, गाड़ी को थोड़ा एक्सपीरियंस कर लिया, उनको पता चल गया कि फॉल्ट क्या है, जल्दी पकड़ लेते हैं कि भाई ये फॉल्ट क्यों है, कहाँ से आ रहा है, क्या है, और एकदम रिजनेबल अमाउंट में वो आपका सर्विसिंग या फिर जो भी इशू रिजोल्यूशन है वो सब कर लेंगे। तो अभी आपको दिखाता हूँ, उनसे मिलवाता हूँ। एक काम करते हैं ना, डायरेक्टली उन्हीं के शॉप में जाके उन्हीं से बात कर लेते हैं। चलो जाते हैं। तो ये है कैलाश जी, जो हमारे ऑल्टो का सर्विसिंग लाइक 2-3 साल से कर रहे थे, और आज ब्रेजा आपके पास आई है। यस, तो आपके शॉप कहाँ पे आता है ये आप बताइए। और हाँ, ये सबसे है ना बेस्ट मैकेनिक है, ये गाड़ी को टच करके बता सकते हैं कि फॉल्ट कहाँ पे, और जल्दी से जल्दी किफ़ायती दामों में फिक्स कर देंगे। ये भेलपाड़ा खारघर और सेक्टर 3 स्टेशन के बाजू में, वैदाश्री शॉप नंबर 7। ओके, तो आपको आना है ना कैलाश ऑटो यहाँ पे आ जाओ, कैलाश ऑटो गैराज। तो दोस्तों अभी ना सुबोध जी हमारे गाड़ी का टेस्ट ड्राइव ले रहे हैं। और सुबोध जी आवाज़ आ रहा है ना, थोड़ा थोड़ा आवाज़ आ रहा है। हाँ, वो राइट इसमें से आ रहा है, राइट साइड का टायर से है। हाँ, लिंक रोड या कैलिपर पिन गया हुआ है, चेक करके बताता हूँ। अच्छा। तो दोस्तों सुबोध भाई और कैलाश जी मैं आपको मिलाऊंगा, उनसे मैं 2 या 2.5 साल के बाद मिल रहा हूँ। क्या सर्विसिंग करते थे ये ऑल्टो का, और इनसे ही मैंने अपना जो बैटरी रहता है ना, उनसे रिप्लेसमेंट किया था। हाँ, जो पॉइजन है ना, हाँ हाँ, किसमें प्ले है? इसमें एक इसमें प्ले है, हाँ, और एक पॉइजन में प्ले है।
ये आपको हिल रहा है? हाँ, ज़्यादा नहीं है ना बट है, लेकिन वही आवाज़ इसका ही है। अच्छा जो राइट साइड से आवाज़ आया ना, हाँ हाँ यही। बाकी लिंक कोड ये सही है, लिंक रोड बराबर है। बराबर है। ओके कैलिपर पिन का पुश और ये बॉल जॉइंट डालेंगे तो हो जाएगा। तो है ना, ये साइड बराबर है, इसमें कुछ प्ले नहीं है। बस इसमें ये प्ले है, इसको आप उनका करेंगे। ओके ठीक है। वो कैलिपर ना? और कैलिपर पे अच्छा ठीक। ये मैंने एक्चुअली अभी थोड़ा ये सिलिकॉन स्प्रे मारा था, अच्छा। मैं देख रहा था कि आवाज़ जा रहा है कि नहीं, बट नहीं गया। तो दोस्तों ये जो पिन है ना यहाँ पे, ये भी नया डालना पड़ेगा, तो थोड़ा ज़्यादा मोटा खर्चा ही निकलने वाला है। नहीं, जो 100-150 में आता है। बट क्या है, सुबोध जी पहचान के तो दे देंगे थोड़ा कम वम करके। बॉलिंग का नया नट आएगा ना, गिर लेना अलाइनमेंट करना पड़ेगा अपने को। करना पड़ेगा ना बाद में। कोई ज़्यादा नहीं, जो गलत रखा हुआ है। अभी वो ओरिजिनल खोला हुआ है, ये नहीं रखा गलत था, इसलिए चोरी ज़्यादा चल रहा इसका पता भी ज़्यादा है। तो दोस्तों इशू क्या हुआ, वो जो रॉड था ना वो हमको मिला नहीं 2022 पे जब खरीदा था, तो हमने उसको ग्रीजिंग करके ही फिर से अभी पैक कर दिया। तो हमारे हाथ में जो भी था सुबोध जी और कैलाश जी ने कर दिया। अभी है ना फिर से और एक टेस्ट रन के लिए जा रहे हैं। हम ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहे कि आवाज़ एकदम पूरा रुकेगा, बिकॉज पार्ट्स से अवेलेबल नहीं थे, तो पार्ट्स हम रिप्लेस नहीं कर पाए, बट एटलीस्ट थोड़ा सा कम होना चाहिए, क्योंकि ग्रीजिंग वीजिंग एकदम मस्त तरीके से कर दिया है सुबोध जी ने। तो दोस्तों अभी हम ना फिर से इसी रास्ते पे आ गए ऊपर खापड़, बट अभी आप सुनो, अभी नहीं आ रहा है आवाज़, नहीं आ रहा, आवाज़ बंद हो गया, पूरा बंद हो गया। तो जो जादू किया अपने हाथों ने कैलाश जी और सुबोध जी ने, काम कर गए। और एक गुड न्यूज़ है कि कैलाश जी ना अपना नया गैरेज खोल रहे हैं शायद, अपने ही इधर सवड़ा में, तलोजा फेस 2 में, जहाँ पे मैं जस्ट 5-10 मिनट्स के अंतर पे रहता हूँ। वो अगर आ गए तो मेरी तो चांदी हो जाएगी। आवाज़ पूरा बंद हो गया। पूरा बंद हो गया ना, सही है। अभी अपने को अलाइनमेंट थोड़ा देखना पड़ेगा क्या? हाँ, अलाइनमेंट करना पड़ेगा। थैंक यू सुबोध जी, चलिए, थैंक यू। ये कैलाश जी थैंक यू, मस्त लगा मिलके आपसे। थैंक यू सुबोध जी, थैंक यू, मिलते हैं। हाँ ये तो हो गया, बट जो काम किया ना उससे ना अलाइनमेंट शायद बिगड़ा होगा, तो उन्होंने कहा कि अलाइनमेंट मतलब दिख तो नहीं रहा है, तो बट उन्होंने कहा कि एक बार अलाइनमेंट आप कर लो। अभी यहाँ पे एक शॉप है C8 शॉपी करके, तो वहाँ पे मैं जाता हूँ अलाइनमेंट करने। अलाइनमेंट करने के लिए आ गया, ये है।
फाइनली 2 घंटे के बाद अपने गाड़ी का काम हो गया। और एक्चुअली ना वो तो जो पार्ट था वो मिला नहीं, लाइक जो नए ब्रेजा का पार्ट है ना, हमने 3 जगह पे देखा, मारुति सुजुकी एक्चुअल जो जेन्युइन पार्ट सप्लाई करते हैं उनके तरफ से, बट वो पार्ट कहाँ पे है नहीं। और जो प्रीवियस ब्रेजा है, लाइक ओल्ड ब्रेजा फर्स्ट जनरेशन है, इवन अर्टिगा है, उसके है ना पार्ट्स मैच नहीं हो रहे हैं थोड़े ऊपर नीचे। तो इसलिए हमने क्या किया, मतलब सुबोध जी ने क्या किया और कैलाश जी ने क्या किया, उसको ग्रीजिंग वीजिंग सब साफ सफाई करके एकदम टाइटली फिट किया। और एक प्ले था ब्रेक कैलिपर में, वो निकाल दिया और उससे ना एकदम स्मूथ हो गया गाड़ी। पता नहीं अगर लाइक ये तो अच्छा हुआ कि वो पार्ट एकदम डिफेक्टिव नहीं था। वो पार्ट अच्छा है, सिर्फ तसल्ली के लिए चेंज करना चाहते थे, बट होपफुली अगर वो पार्ट अगर डिफेक्टिव निकलता तो पता नहीं कहाँ पे जाता। और ये जो अलाइनमेंट उसके बाद जो मैंने अलाइनमेंट किया वो आई थिंक 300 रुपीज़ का था, और कैलाश जी ने लेबर के ही चार्जेस लिए, एकदम मिनिमल कॉस्ट लिए। अलाइनमेंट ना आई थिंक सर्विस सेंटर से अच्छे अलाइनमेंट इन्होंने करके दी, जहाँ पे मैं वो C8 के जो भी है C8 के जो शॉप है उसमें गया था। प्रॉपर उन्होंने टेस्टिंग वेस्टिंग किया, फिर से रिकैलिब्रेट किया एंड देन गाड़ी दिया। अभी एकदम मैं अगर स्टीयरिंग भी छोड़ रहा हूँ फिर भी एकदम सीधे भाग रही है, ऐसा नहीं कि इधर या फिर उधर जा रही है। तो होपफुली ये भी आपको वीडियो पसंद आया होगा। मैंने सोचा कि भाई सिर्फ 40-45 हज़ार में सस्पेंशन आउट हो गया कि क्या, भाई खतरनाक होपफुली वैसा नहीं है, और भी ट्रिप्स आने हैं। वो ट्रिप्स को एंजॉय करने के लिए आपको क्या करना है, अगर आप नए हो ना इस चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, इस वीडियो को लाइक कर दो और कमेंट कर दो यार, कर दो ना कमेंट, थोड़ा सा बातचीत कर लेंगे कमेंट में। चल आता है, बाय बाय, हर हर महादेव, हरे कृष्ण, बाय बाय।